हेलो दोस्तों, आप सबको स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल अनजानी मंजिल पर। दोस्तों, जैसे कि पिछले ब्लॉग में मैंने दिखाया था आप लोगों को कि हमने हावड़ा टू बेंगलोर का वीडियो डाला था। हम बेंगलोर में एक्चुअली काम करने के लिए आए हैं, तो आज हमारा छुट्टी है, इसलिए हम दोस्तों ने मिलकर प्लानिंग किया है। अभी दोपहर को 3 बज रहे हैं, हम जंगल के अंदर ही आए पूरा। अब पूरा व्यू देख सकते हैं दोस्तों, पूरा मेरे चारों तरफ जंगल ही जंगल है और कुछ भी नहीं है। आज हम एक्सप्लोर करने वाले हैं जंगल की ब्यूटी को एक्चुअली, और दोस्तों के साथ कुछ हंसी मजाक। दोस्तों, ये है मेरे दोस्तों, मेरे सीनियर जोहिदा। हम आए टोटल 5 बंदे। ये है क्या, ये उसामा है और ये ईसा। इसका बॉडी देख रहे हैं दोस्तों, हम लोगों का बाउंसर है ये खुद अकेला। और ये है सामिरुल। तो ये 5 बंदे हैं और हमारे साथ एक स्पेशल चीज़ आया है। अब देखिए हम टिफिन करने के लिए क्या क्या लाए हैं। इधर केला लाए हैं और इधर इमली मिला है हम लोगों को पेड़ से, और बड़ा चॉकलेट भी लेके आए हैं खाने के लिए। देखिए मेरा दोस्त अभी इमली पार रहा है। जंगल में एक्चुअली मंगल कर रहे हैं, और ये हमारा मंगल टीम का सरदार। और उसको देखिए खुजा रहे हैं। ओ तेरा औसम भाई, औसम। तू आगे चल, तुम लोग पीछे आओ, मेरे पीछे आओ। तो बम्बू देखो, बम्बू। दोस्तों, तमिलनाडु में बारिश बहुत कम होता है और इधर पानी ना के बराबर मिलता है। ठीक है, जो भी पानी मिलता है वो सैलो के थ्रू मिलता है। देखिए खेती करने के लिए भी पानी नहीं है, पाइपलाइन का सिस्टम किया गया है इधर। और पानी को इकट्ठा करने के लिए बारिश के पानी को देखिए इतना बड़ा इधर कुआं खोदा गया है और उसमें पानी भर के रखा है। इसको अभी मोटर के ज़रिए से पूरा खेत में पानी फैलाया जाएगा। पानी की कितनी क्राइसिस है दोस्तों, आप इससे समझ सकते हैं। पूरा मिट्टी लाल लाल हो चुका है। क्यों उड़ रहा है? तो देखो कितना लकड़ा उधर 2 आदमी के पास कुत्ता भी है रे, कुत्ता भी बैठा हुआ है, वो भी दारू पी रहा है लगता है।
पर हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं। इस और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, घंटी बजा दो।